बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो गाइस कैसे हो? वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। अभी ना ये लोग काम पर है क्योंकि अभी बारिश में नहा कर आए। वो देखिए बारिश हो रही है, आप लोगों को नज़र भी आ रही है बारिश, पता नहीं आ रही होगी या नहीं, लेकिन देखिए बारिश, देखिए पूरी बारिश हुई है, इतनी ज़्यादा बारिश। और यहाँ पे ये लोग काम पर है, अल्लाह काम पर है ये लोग, बारिश में नहा कर आए हैं ना, बारिश में। बस यही बता रहा था, लेकिन इस मंजर को देखे माशाल्लाह कितना खूबसूरत है। स्मेल तो बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है, बहुत ज़्यादा अच्छी स्मेल आ रही है। देखिए वहाँ पे हमारी काव बंदी है, गाय, वो दिख रही है ना, दिख रही है, हाँ दिख गई है। लेकिन देख रहे हैं माशाल्लाह से बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ हुई है हमारे गांव में। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओ बारिश अब पेड़ हिल रहे, हाय हाय अल्लाह अल्लाह अकबर है। और बारिश हो रही है यहाँ वहाँ, आप लोगों को दिख नहीं रही है, हाँ दिख ही नहीं रही है आप लोगों को। तो फिर मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।